हेलो गाइस, वेलकम टू माय व्लॉग। आज मैं वरियाली में आया था, जो कि बहुत ही शानदार यहाँ का व्यू है। बहुत ही दोस्तों सुगंध आती है अच्छी चीज़ों की, अच्छा मुझे लगता है यहाँ पर। तो आज मैं वरियाली में पूरा दिन काम करने का है, तो पूरा दिन हम वरियाली में आज काम करेंगे, जो कि आज हमें वरियाली को बीननी है। दोस्तों ये देख सकते हैं आप, ये पक्की हो गई है, ये पक गई अब और वहाँ पर बीन रहे हैं। तो मैं उन लोगों के पास जाऊँगा। तो बहुत ही शानदार दोस्तों, हम इसके अंदर होकर जाएंगे। तो वीडियो के साथ बने रहिए जरूर। वो सामने दोस्तों बीन रहे हैं वरियाली। शाम का मौसम है, बहुत ही शानदार सुगंध आ रही है वरियाली की। दोस्तों ये सुनो, आप क्या कह रहे हैं, ये अब बोलो। ये दोस्तों देखिए, इनके हाथ में वरियाली बीनी हुई है और ये लोशन है, जो कि लोशन तो मर गए हैं। ये पक्की वरियाली है। और ये क्या कह रहे हैं, पक्की वरियाली है। मैं इतना करा आपको दे रहा हूं, अच्छा वरियाली। मैं उधर जाऊंगा, उधर का व्यू आपको दिखाऊंगा। ये दोस्तों देखो, ये क्या कर रही है। ये इतनी सारी बीनी हुई है। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है और सुगंध दोस्तों इसका देखो बहुत ही शानदार। ये बच्चा खेल रहा है यहाँ पर। ये देखो, ये जैसे कि गन्ने की तरह इसके पौधे होते हैं, पूरे गन्ने की तरह होते हैं दोस्तों, देख सकते हैं आप, बहुत ही शानदार। ये इतनी सारी है और ये हमारे गऊ है। अभी तो मैं गिर जाता भाई, देख सकते हैं आप, बहुत ही शानदार। ये पानी की बोतल हमारी रखी हुई है। यह इनका ये पौधा है, जो कि आप देखो बहुत ही बड़ा है। मैंने 2-3 वीडियो बनाए इस वरियाली के बारे में। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब जरूर कर देना, और ऐसे वीडियो देखने के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब करो, ताकि मैं ऐसे वीडियो बनाता रहूँ।